तो हेलो भाई, कैसे हो आप सभी। जो प्यार आपने मुझे इंस्टाग्राम पर दिया है वही परिवार मुझे यूट्यूब पर चाहिए। यहाँ आपको वीडियो नहीं, रोज देसी व्लॉग एंड देसी लाइफ स्टाइल कंटेंट, दबंग लाइफ स्टाइल और घोड़ियों का व्यापार सब देखने को आपको मिलेगा। अगर आप भी देसी कंटेंट पसंद करते हो तो मेरे चैनल दबंग हॉर्स फार्म को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इंस्टाग्राम के साथ अब यूट्यूब पर भी बवाल मचने वाला है ना मेरी जान। मेरा ही जलवा, break it down।